अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, क्यूमिल के किचन में आपको खुशामदीद करती हूँ। एक दफ़ा फिर एक नई होम रेमेडी के साथ। आजकल जो हालात चल रहे हैं उसके हिसाब से मैं 1-2 रेमेडियाँ पहले भी दे चुकी हूँ और अब ये नई रेमेडी लेकर सिर्फ इसलिए आई हूँ कि प्लीज़ जो कुछ चल रहा है कोरोना के हवाले से उसके लिए आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो। ये कोरोना का इलाज नहीं है, मैं ये नहीं कहूँगी, लेकिन कोरोना बेसिकली इम्यून सिस्टम जिनका स्ट्रॉन्ग नहीं है या इम्यून सिस्टम जिनका कमज़ोर है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत जिसको कहते हैं, जिस्म में बीमारियों से लड़ने की जो एक अल्लाह ताला ने फ़ोर्स हमारे अंदर रखी है, वो जब वीक हो जाती है तो उसके बाद हमारी जो बॉडी है उसको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। उसमें से एक वायरस होते हैं और वायरल होते हैं जो अटैक कर रहे होते हैं बार बार। वायरल से हम लोग 4 से 5 दिन में निकल जाते हैं, लेकिन वायरसेस कुछ ऐसे होते हैं जो इतनी जल्दी आसानी से नहीं जा रहे होते, लेकिन जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है उनके ऊपर वो कम असर करते हैं या देर से असर करते हैं या बिल्कुल नहीं करते, या करते भी हैं तो वो अपनी जंग जीत जाते हैं और उससे निकल आते हैं बाहर मुख्तलिफ़ रेमेडीज़ इस्तेमाल करके। और इसका भी आपको पता है कि कोरोना का अभी तक कोई इलाज दरियाफ़्त नहीं हो सका। फ़िलहाल बदनसीबी है हमारी, लेकिन बहुत सारी रेमेडीज़ आ रही हैं, लोग बता रहे हैं, मदद कर रहे हैं लोगों की। तो मैं भी इसी वजह से ये रेमेडी लेकर आई हूँ कि ये इम्यून सिस्टम के लिए बड़ी बेहतरीन चीज़ है। तो परेशान होने से कुछ नहीं होगा, ये काबिल इलाज है। आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बहुत सारे लोग ठीक होके जा भी रहे हैं अपने घरों को वापस। तो इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मुझे बड़ी हैरत होती है सुन के कि जो कुछ आजकल चल रहा है कि लोग हॉस्पिटल से भाग गए। एक तो लोग आपको फ़र्स्ट एड दे रहे हैं, आपको एक केयर दे रहे हैं, आप उसका फ़ायदा उठाइए, ना कि आप खुद छोड़ के हॉस्पिटल चले जाएं या लोगों से मिलने चले जाएं ये सोच के कि जी अल्लाह ने तो मतलब हमें ये अल्लाह का अज़ाब है। अगर ये अल्लाह का अज़ाब भी है तो हमें तौबा करनी चाहिए, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए। दूसरी बात ये कि जब हमारे नबी ने भी फरमाया कि आप जब भी कोई इस तरह का वबाई अमराज़ हो तो आप देखें, हमें पहले अल्लाह के जो फ़राइज़ हैं वो मदा करते हैं। अल्लाह के फ़राइज़ अपनी जगह हैं, अल्लाह वो माफ़ कर देगा अगर उसमें कमी बेशी होगी, लेकिन ये बंदों के लिए है। हम अगर बंदों के साथ मोहब्बत करते हैं अल्लाह के तो अल्लाह ज़्यादा खुश होता है। तो हम ये कोशिश करें कि हमारी वजह से किसी को तकलीफ़ ना हो। हम किसी से मिल रहे हैं, अगर हम किसी को नहीं बता रहे कि हमें कोई प्रॉब्लम है या हमें ख़ुद भी कोई प्रॉब्लम है, तो हम लोग अपने घर वालों को भी तो बचा रहे होते हैं ना। हम उनको पीछे हटा के किसी तकलीफ़ से खुद आगे आ जाते हैं बेसिकली, जो हमारे घर के बड़े होते हैं ज़्यादातर। तो इसी तरह से समझिए कि हमें अपने बुज़ुर्गों को, अपने बच्चों को बचाना है, तो हमें जितना हम ज़्यादा सेव कर सकते हैं उन लोगों को हम सेव करेंगे, ना कि हम बीमार हैं और हमें पता है और हम रिश्तेदारों के यहाँ मिलने जा रहे हैं या फिर उनको अपने घर बुला लिया, तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए इस रेमेडी को आप प्लीज़ अपनाएं घर में। अगर नॉर्मल नज़ला खांसी फ़ीवर है, बहुत थोड़ा टेम्परेचर है 90-98 तक, तब भी कोई इतनी परेशान होने की बात नहीं है। आप ये रेमेडीज़, इस तरह की होम रेमेडीज़ जितनी हम इस्तेमाल करें, ये इम्यून सिस्टम को जब स्ट्रॉन्ग करेंगी तो जो वक्ती फ्लू, नज़ला, बुखार, खांसी, खुश खांसी, बलगमी खांसी, ये सब इसी चीज़ से ठीक हो जाएगी। और अल्लाह करे ऐसी किसी को अंदर कोई इलामात हो तो इस रेमेडी से क्या पता वो भी ठीक हो जाए। शिफा तो अल्लाह के हाथ में है, हम सिर्फ आपकी मदद कर सकते हैं चीज़ें बता के मुख्तलिफ, जैसे कि और लोग कर रहे हैं। और एक चीज़ का और जहन में रखिए कि देखिए जो सैनिटाइज़र इस्तेमाल हो रहे हैं उसके बाद आप लोग कहते हैं कि उसी से वो इस्तेमाल करें और खा लें, पी लें, घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें हम लोग इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो उसमें भी अपने केमिकल्स होते हैं, उसके अपने नुकसानात होते हैं जो बाद में पता चलते हैं, उस वक्त महसूस नहीं होते। तो नॉर्मल एक साबुन रखिए। मैंने काफ़ी सारी होम रेमेडीज़ बनाई हैं, दिखाई हैं कि आप लोग उसको यूज़ करके किस तरह से जो है वो सेफली अपने हाथों पैरों को धो सकते हैं, मुंह को धो सकते हैं इन चीज़ों को इस्तेमाल करके। अच्छा, चलिए रेमेडी की तरफ आ जाती हूँ। इसमें जो चीज़ें कुछ चाहिए, कुछ ऐसी हैं जो शायद अभी चूँकि लॉकडाउन है तो ना मिल सके, लेकिन जो चीज़ अवेलेबल हो आप उसको भी यूज़ करके बना सकते हैं। कोई इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये समझ लें, और ज़्यादा बेहतर काम करेगा। नहीं तो जो चीज़ें नहीं मिलेंगी वो उससे भी आपका काम चल जाएगा। अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊँ कि ये जो है मुलेठी है, इसको मुलेठी कहते हैं। मुलेठी हमारे नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, इम्यून सिस्टम और हमारी खांसी को बहुत फ़ायदा करती है। जो लोग इससे वाकिफ़ हैं उन्हें अंदाज़ा है कि मुलेठी पिसी हुई लोग पान में भी इस्तेमाल करते हैं और जब गले में ख़राबी होती है। तो ये हो गई एक मुलेठी हमारी, 1 इंच का टुकड़ा ले लीजिए आप। पाउडर की फॉर्म में तो आप पाउडर में ले लीजिए, किसी भी किराना स्टोर पे ये मिल जाएगी। अच्छा, ये है गिलोई। गिलोई मेरे पास सूखी है, ये देखिए ये इस तरह से होती है और ये इस तरह से यूँ करने से ना ये टूट जाती है। ये देखिए ये अलग अलग इस तरह से हो जाती है। तो ये गिलोई आप ले लीजिए, ये ताज़ी हो, फ्रेश हो,
इसको अमर बेल भी कहते हैं। ये अमर बेल के नाम से भी जो है हमारे पौधों में और ये जो प्लांट होते हैं इस तरह से होती है। इसका पत्ता पान के जैसा होता है और इसकी डंडियाँ होती हैं। इसको अमर बेल इसलिए कहते हैं कि इसके बारे में मशहूर है कि बीमारी से कोई नहीं मरेगा ये खा के। अगर आपकी तबाही मौत अल्लाह की तरफ से आई है तो आप बिल्कुल उससे डेथ हो सकती है। और बाकी ये है कि ये वह खाने वाला, गिलोई खाने वाला कभी बीमारी से नहीं मरेगा। तो ये मेरे पास ड्राई फॉर्म में है, इस पर भी मिलती है ये किराना पे। और अगर फ्रेश किसी के घर में अमर बेल, अगर मैं जो लोग समझ रहे होंगे उनको अंदाज़ा होगा पान के पत्तों की जैसी बेल होती है, उसकी मैं बहुत सारी रेमेडीज़ आपको बताऊंगी। ये बहुत फ़ायदेमंद है, गिनत फ़ायदे हैं इसके कि मैं शायद वीडियो छोटी पड़ जाए, मैं इसको बताते बताते ना ख़त्म हूँ। ये हमारे फ़ौरन से अगर आप इसको पीते हैं, इसका काढ़ा बना के, तो आपके गले में कितना भी इन्फेक्शन हो किसी एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ यही एक अकेली काफ़ी है। मैंने इसमें इस रेमेडी में ये भी शामिल करी है। जितना मैंने सोचा है इसको पावरफुल बना सकूं वो बनाऊं ताकि आप फ़ौरन से इस तकलीफ़ से निकल आएँ बाहर। अच्छा, ये है जिंजर, अदरक नॉर्मल इस तरह से 1 इंच का ले लीजिए और इसे स्लाइसेस कर लीजिए। ये ओवरऑल पूरे हेल्थ के लिए अच्छी है, हार्ट के लिए अच्छी है, किडनी के लिए अच्छी है, किसी का यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है उसके लिए बहुत अच्छी होती है, और किसी को ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है उसके लिए अच्छी है बहुत सारी चीज़ों में, और गले और नज़ले के लिए बहुत अच्छी है। अच्छा, ये है लहसुन, 2 जवे लहसुन लेके मैंने उसके ये इस तरह स्लाइसेस कर दिए। ये ओवरऑल सबको पता ही है हमारी हेल्थ के लिए, हार्ट के लिए, हमारी आर्टरीज़ के लिए, हमारे इंटेस्टाइन के लिए, सब के लिए बहुत बेस्ट होता है, कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत बेस्ट होता है। अच्छा, ये है हमारे पास बादियान का फूल, स्टार सीड्स जिसको कहते हैं, ये 1 ले लीजिए, या अगर टूटे हुए हैं आपके पास इसके दोनों 2, 3, 4 पत्तियाँ ले लीजिए, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और दूसरे ये कि ये जो है रिफ़्रेशिंग करता है। आजकल मतलब जो प्रॉब्लम आई है लंग्स की, समझ लें ये जो कोरोना है ये फ्लू की एक बिगड़ी हुई शक्ल है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लू है ये। तो इसमें जो होता है दम घुट रहा होता है या सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही होती है, तो ये इन सब चीज़ों के लिए ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है बेसिकली। अच्छा, ये है हमारे पास मिश्री, मीठा करने के लिए आप चाहे शक्कर इस्तेमाल करें, चीनी मत इस्तेमाल कीजिएगा, चाहे आप गुड़ की जो शक्कर होती है वो, या अगर मिश्री आप ये है तो मिश्री ले लीजिए। मजबूरन अगर चीनी डालना है तो डालें, नहीं तो बगैर उसके भी पी सकते हैं। अच्छा, ये है नॉर्मल ग्रीन टी जो जैस्मिन टी होती है हमारे पास, ये है 1 टीस्पून मेरे पास, ठीक है। अच्छा, ये है अश्वगंधा, ये देखिए ये इस तरीके से इसकी ये भी डंडियाँ होती हैं, इस तरह से बाज़ार में आराम से मिल जाता है। अगर ना मिले तो कोई मसला नहीं है, स्किप कर दीजिए, जो बाकी के आइटम है वो ले लीजिए। अगर ये भी नहीं मिलता आपको मुलेठी और गिलोय, तो भी आप ये कावा बना सकते हैं। अच्छा, ये सारी चीज़ें लेके इसको किस तरीके से प्रिपेयर करना है ये मैं आपके सामने प्रिपेयर करती हूँ। इसको आप डेली सुबह में भी पी सकते हैं, शाम में भी पी सकते हैं, रात को सोते वक्त। प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि ये गर्म होगा या ठंडा होगा, ये बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत ट्राइड है, टेस्टेड है। आप इसको इस्तेमाल कीजिए। इसके ब्लड प्रेशर के लिए लो हो चाहे हाई हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, शुगर वालों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ शुगर स्किप कर दीजिएगा, किसी भी टाइप की शुगर हो। और बाकी ये ब्लड प्रेशर हाई वालों के लिए भी, हर एक के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। किसी का यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है उसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। मैं इसको बताती हूँ इसको प्रिपेयर किस तरीके से करना है। अच्छा व्यूअर्स, देखिए ये जो है इस तरह से हमने एक पैन रख लिया, ठीक है। इसमें मैं पानी रखती हूँ बॉईल करने के लिए 2 कप। मैं 2 कप बना रही हूँ, आप ये सी रेमेडी को 4 पे लाना चाहें तो इंग्रेडिएंट्स उसी तरीके से डबल कर लीजिएगा, सिंपल सा रूल है। अच्छा व्यूअर्स, देखिए ये पानी जो है मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें सबसे पहले जो चीज़ डालूँगी वो है हमारे पास ये मुलेठी, ठीक है, और ये मैं गिलोई डाल दूँगी। बादियान का फूल, इनको सब चीज़ों को मैं हल्का सा बॉईल आने दूँगी। ये मैंने अश्वगंधा डाल दी, ये मेरे पास अदरक, जिंजर और ये गार्लिक, ठीक है। बस ये मैं डाल के और बॉईल आने का इंतज़ार करूँगी। जैसे ही बॉईल आएगा फिर मैं आपको बताऊँगी कि मैं इसमें ग्रीन टी, जैस्मिन टी मुझे किस वक्त डालनी है। इसको हम हल्का सा बॉईल आने देते हैं। अच्छा व्यूअर्स, देखिए ये जो है मैं इसको चेक करती हूँ। देखिए इसमें बॉइल्ड आ गया कितना अच्छा सा, और इसका कलर देखें। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने डाले थे उन्होंने अपना सारा जो है वो कलर इसके अंदर छोड़ा, और अपनी सारी ताकत जितनी भी है इन चीज़ों की, जड़ी बूटियों की और
लहसुन और अदरक सारी चीज़ों की, वो इस पानी में अब शामिल हो गई है। इस टाइम पे मैं इसमें डालूँगी ग्रीन टी और ये मिश्री, ठीक है। और इसको मैं हल्का सा स्टर करूँगी, मिला देती हूँ बस। इसको हमें पकाना नहीं है, फ्लेम कर दूँगी मैं ऑफ और इसको मैं रखूँगी। अब इसका दम आ जाए थोड़ा सा, फिर मैं आपको प्रेजेंट करके दिखाती हूँ इसको। जी व्यूअर्स, देखिए ये जो है कहवा टी फॉर फ्लू, फॉर कफ, फॉर कोल्ड, फॉर कोरोना के प्रिकॉशंस के लिए ये जो है ये बेस्ट रेमेडी है। इसके लिए हम सिर्फ प्रिकॉशंस ही ले सकते हैं, इसका कोई अभी इलाज नहीं है, कुछ नहीं है। लेकिन ये कहवा आप जब पियेंगे तो ये इतना इफ़ेक्टिव है कि इससे आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। आपको कफ में, कोल्ड में, खुश्क खांसी, आपको ड्राई हो, चाहे बलगमी खांसी हो, बलगम आ रहा हो, लाइट सा हल्का सा फीवर हो और आपके जोड़ों में, हड्डियों में दर्द हो, ये सब चीज़ों के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसको बनाइए, ट्राई कीजिए, दुआओं में मुझे याद रखिए फ़ायदा हो तो। और इसको सुबह और शाम। और देखिए कप का साइज़ मैंने कितना रखा है, आपने इतने छोटे कप रखने हैं, भर के इसको कप नहीं पीना एक साथ और रखना नहीं है बना के, आपने फ्रेश बनाना है। अगर सुबह शाम ले रहे हैं तो आप सुबह बनाइएगा, फिर सुबह पी लीजिए, शाम नया बनाइए ताज़ा, फिर शाम को पीजिए। क्योंकि इसमें है ग्रीन टी, ग्रीन टी को हम बिल्कुल नहीं रखते दम देने के बाद, डालने के बाद या पक जाने के बाद। तो इसको आप हर दफ़ा जो है फ्रेशली बनाइए, फ्रेशली इसको पीजिए। और एक चीज़ और, जितनी चीज़ें आप फ्रेश खा सकते हैं इस सीज़न में, इस वायरस के दौरान आप फ्रेश खाइए, बाज़ार की कोई चीज़ मत खाइए और बाहर का कोई ऐसा खाना नहीं खाइए। घर में भी पकाइए तो कोशिश कीजिए कि ताज़ा पकाएं, ताज़ा खा लें। फ्रिज का रखा हुआ खाना इन दिनों में अवॉइड कीजिए, क्योंकि इस वक्त वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा है और हमारे पास कोई ऐसा ट्रीटमेंट तो है नहीं कि हम बीमार हों ज़रा सा कुछ और फ़ौरन हॉस्पिटल भाग जाएं। बहुत प्रॉब्लम्स हो रही हैं लोगों को। तो घरों में इस तरह के जो है वो एहतमाम कीजिए कि घरों में हम बीमार कम से कम, जो नॉर्मल बीमारी है वो भी कम से कम हो। डायरिया हो गया या आप लोगों को मोशन हो गए, कॉन्स्टिपेशन, इस तरह की सब चीज़ें, क्योंकि अभी हमें कोई फर्स्ट एड नहीं मिलने वाली। तो इस तरह की रेमेडीज़ घर में बनाइए, इनको इस्तेमाल कीजिए और इनको कोशिश कीजिए दवाइयों से बचिए। बहुत ज़रूरत हो तो दवाई खाइए। अल्लाह का ये दी हुई इतनी बड़ी बड़ी नेमतें कि हम इन्हीं से ठीक हो जाते हैं अगर हम इनको ट्रस्ट के साथ, बिलीव के साथ, और जो रेमेडी मैं जिस तरह बताती हूँ उस तरह आप फॉलो कीजिए तो बहुत सारे लोग ठीक हुए। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला आपसे फिर किसी नई रेमेडी, किसी नई रेसिपी, किसी नए इंग्रेडिएंट, किसी नई हर्ब को लेके। अपना और अपने अतराफ़ के लोगों का बहुत ख्याल रखिए, खुश रहिए, खुश रहने दीजिए और खुश रखने की भी कोशिश कीजिए, अच्छा अच्छा खिला के। ये वक्त है दुआएं लेने का, दुआएं देने का, खिदमतें करने का लोगों की। तो फ़ायदा उठाइए इस वक्त से और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए। हर वक्त हम चाहे कितने भी अच्छे इंसान हैं, लेकिन हमारे से गुनाह ऊपर तले होते ही रहते हैं, छोटे या बड़े, गुनाह सगीरा या गुनाह कबीरा। अल्लाह ताला हमें दोनों से के लिए हमें बख्श दे और हमें माफ़ फरमाए। हमेशा की तरह से यही कहूँगी कि ईट हेल्दी, फील हेल्दी।